ये तो खरांडो का कॉन्सर्ट चल रहा है, पर ऐसा होता क्यों है? चलो जान लेते हैं। जब हम सोते हैं हमारे गले के मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, और अगर ये मसल्स इतने रिलैक्स हो जाएं कि एयरवेज ब्लॉक हो जाए तो हवा टाइट जगह से गुजरती है और ये आवाज पैदा करती है। इसके साथ साथ सर्दी, एलर्जी, तो नोज बंद होते ही खर्राटे भी फ्री गिफ्ट में। पेट के बल सोना भी खर्राटों को इन्विटेशन दे देता है। गले के एक्स्ट्रा फेट से एयरवे टाइट होती है, जिसकी वजह से खर्राटे शुरू। ज्यादातर लोग सोचते हैं कि सिर्फ मोटे लोग ही खर्राटे लेते हैं, जो कि गलत है। कोई भी, इवन के बच्चे और पतले लोग भी खर्राटे ले सकते हैं। साइड पर सोने और बॉडी वेट कम करने से खर्राटे रुक सकते हैं। और अगर तुम्हारे घर में भी कोई खर्राटों का बादशाह है तो उसे वीडियो जरूर शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।